सीजनल कफ और बुखार बहुत कॉमन है, स्पेशली इस मौसम में जो कि चेंज हो रहा है। और सुबह वाली वीडियो देखने के बाद कई सारे मैसेजेस मुझे आए कि हम क्या लें। तो ये रही कुछ होम रेमेडीज जो आपको काफ़ी रिलीफ देंगी। हल्दी वाला दूध, दादी नानी आपको बोला तो करती थी बट आप मानते नहीं थे। तो ये रही कुछ साइंस। इसमें होता है कर्क्यूमिन जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज रखता है जो आपको काफ़ी रिलीफ देगा। गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस डालने से आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। चाय के शौकीन लोग तुलसी डालकर चाय लें, इससे आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। सेंधे नमक को गर्म पानी में डालकर उससे गरारे करें और स्टीम लें, इससे आपका बंद नाक और खांसी बहुत जल्दी ठीक होगी। और आखिरी सलाह यही दूंगा दोबारा से कि एंटीबायोटिक्स बिना डॉक्टरी सलाह के बिल्कुल ना लें। लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोज़ देखने के लिए।